संध्या मैडम कौन करिए क्या गुपचुप करिए गुपचुप करी गुपचुप रो ये करिया कौन से कंपटीशन हबो ओके टाइम स्टार्ट ना गुड मॉर्निंग सांग मैंने जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू आवर चैनल ओडिया ब्लॉग्स बाय एसएन। तो ये समय आसिक है सकाल 8टा मुझे एकदम गाधुआ पाधुआ फ्रेश हो जाकर तो निद भांगिनी एज यूजुअल। तो से उठिले ब्लॉग आसवे तो ये त्रिशा सब रोसे वगैरह चलती चलो देखा आज त्रिशा कौन ने तो त्रिशा रोसे ऑलमोस्ट हो गला ये रहा डाली ये रहा भात आउ सी आज ने बैगण पोड़ा तो बैगण पोड़ा चलती आउ चाहा तो नहेले हबनी आउ ये रही अपा मैंने त्रिशा रेडी होगी स्कूल पलैले टिफिन वगैरह सब नहीं आउ ये भी उठी गले फ्रेश हाँपाई जाइए आउ तार तो ए भाई निद भांगिनी सी तार शोची आउ आज सका मत बहुत जोर क्रेविंग हो मैगी खावाई बहुत दिन एक्चुअली बहुत दिन पाखापाखि 2 months हो मैगी मु खाएनी तो आज टिके भावुची मैगी बनाई खाइबी तो चल मॉर्निंग फ्रेंड्स जय जगन्नाथ ऐसे गैस भी बाकी साहा कर देबे मैगी सकाल सकाल मैगी खाऊ मैगी खाई खाने कबा कथा दी मासरे खाए एनी हबनी टिके आराम करे उठी आसे टिके माइंड टा फ्री दे तापरे आसे आ रेडी सर्च मोर मैगी फोन चले चले टिके मैगी एंजॉय करबी तापरे जिबा रोसे करबा तो निश्चय आपण रोसे टाइम एक्चुअली मु बनैथिली तड़का वाला मैगी कंचा लंका पियाज टमाटो आउ अल्प टिके गाजर देकी बनैथिली मत तो सिंपल मैगी जमा पसंद नहीं से 2 minutes वाला मैगी मत तड़का वाला मैगी ही पसंद तो मिस्टर टाइम आसिक है 11टा चलती रोसई प्रिपरेशन देखा ये चलती भेंडी भेंडी कटा चलती भेंडी भजा हम आउ कंचा कदली आलू ये कटा हो पानी बतुराई रखाई सेटा पानी बस पानी फुटिले सेटा सिझिबो आउ भात ऑलरेडी हो सारा डाली तो सकाळे माने गाधेवा को आसला बेलू माने मो रूम रो अवस्था एमती होगी माने कि यही कबर्ड रे उई लगी जाइथिला माने हमरो डेली यूज रो जति सामान रोज कबर्ड रे सेडी उई लगी जाइथिला सब जाक पैंट शर्ट सब जाक काढ़ी ताकू मेडिसिन काली पकईची एबे नाही बाकी रूम जाक एठी एठी रहिला अधा पैंट शर्ट ओळा हे अधा नै तमर सब टी शर्ट सेडी अछि मोर बाकी एठे मैडम कर थुआ हैची मोर अधा थुआ हैची आउ मैडम एठी तांकर चोड़ी काम चलै जनी आउ जिबा एगिरी गाधुआ पाधा करी आसले लंच डा हबो लंच हो सारा पर आउे जाकि उपरबड़ी की आज संध्या आलो गोटे दिन सटे हबो संध्या मैडम कौन करिए क्या गुपचुप गुपचुप करी गुपचुप रो ये करिया कौन से कंपटीशन हबो ओके तमर मोर त्रिशा मु खाइ बारी ना गतले कम भाई लेडीज तुले गुपचुप खेड़ा हबनी हे परियो ना असंभव ओ देखिया ट्राई करिया जितिया पे चेष्टा करिया आछि गाधेगी एठी सार एकदम पूरा गाधुआ पाधुआ है कि रेडी गाधुआ पाधुआ सरला आज घरे खिया नहीं बाकी श्राद्ध भोजी अच्छी आमर बंशी दादा जड़े माने कौन दधार गोसाई बापा कि गोसाई श्रीराजा अच्छी दधार जी
ଆମ ଘର ପାଖରେ ହିଁ ଯିବେ ଆଉ ଯାଇକି ଆସିବେ ଆଉ। ଆଜି ଆମେ ଘରେ ଦି ଯା ହିଁ ଖାଲି ଏକଲା ଏକଲା ଖାଇବୁ ଆଉ। ଆଉ ଟାଟା। ବାହାରେ ବର୍ଷା ହେଉଛି ଆଉ ମାନେ ବର୍ଷା ପାଗକୁ ଟିକେ ବାହାରେ ବସିଛି ମାନେ ଭଲ ଲାଗୁଛି। ବର୍ଷାକୁ ଦେଖି ଦେଖି ଏନ୍ଜୟ କରିବାଟା ଟିକେ ମଜା ଅଲଗା। କେମିତି ବର୍ଷା ହେଉଛି ଛାତରେ ପାଖାପାଖି ପାଣି ପୁରା ଜମିକିରି ଅଛି କାରଣ ଛାତଟା ପ୍ଲେନ୍ ଅଛି ତ ପାଣିଟା ଜମିକିରି ଅଛି। ମାନେ ଆଜିର ଯେମିତି ବର୍ଷା ନା ଆଜିର ଯେମିତି ବର୍ଷା ମାନେ ବର୍ଷା ଏମିତି ଆସିଛି ସାଉଣ୍ଡ ନାହିଁ କିଛି ନାହିଁ ଘଡ଼ଘଡ଼ି ନାହିଁ କିଛି ନାହିଁ ବାକି ବର୍ଷା ଆସିଲା ଧୀରେ ବର୍ଷା ଆରମ୍ଭ ଚାଲିଛି। ବର୍ଷା ବହୁତ ଜୋରରେ ବର୍ଷା ହେଉଛି ବାକି ବର୍ଷାକୁ ଟିକେ ଭୋକ ସାଧା ବୋଲି ଖାଇ ଯାଇଥିଲା ପରେ ଭୋକ ଲାଗିଲାଣି। ବାକି ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ତ ଶୋଇଛନ୍ତି ଶୋଇକି ଉଠିଲା ପରେ କ'ଣ କରିକି ଦେବେ ଆଉ। ମୋର କଥା ଶୁଣିକରି ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ଙ୍କର ନିଦ ଭାଙ୍ଗିଗଲା ଉଠିଲା ମାନେ ମୋତେ ଭୋକ ଲାଗୁଛି ଏଠି କହିଲାକୁ। କଫି ଆଉ ବିସ୍କୁଟ୍ କଫି ଆଉ ଭିଟାମେରି ବଲ୍ ଛୁଆ ପିଲା ଖାଇଲା ଯାହା ହେଲେ ଗୋଟେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଗୋଟେ ମନସୁନ୍ ପାଇଁ ଖାଲି ଏମିତି ଜଷ୍ଟ ଲାଇଟ୍ ଖାଇବା କଥା। ମୁଁ କ୍ୟାମେରା ଧରିଲେ ଗୋଟେ ହାତରେ ଖାଇବି ବିସ୍କୁଟ୍ ଖାଇବିନି। ଆସି ହେଲାଣି ସନ୍ଧ୍ୟା 4:30 5ଟା ପାଖାପାଖି ହେଲାଣି। ଗୁପଚୁପ୍ ପାଇଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି ଆଜି ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଚାଲିଛି। ଏଇଠି ବସିଛି ତେଲ କଢ଼େଇ ରହିଲା ଠୋଲା ରେଡ଼ିମେଡ଼୍ ଠୋଲା ଆଉ ଏଠି ଚଣା ସିଝେଇକି ରଖା ହେଇସାରିଛି। ଆଉ ଏଇଠି ଅପା ଖଟା ପାଣି ତିଆରି କରୁଛନ୍ତି। ଆଳୁ ସିଝା ହେଇସାରିଛି ଅଲରେଡ଼ି। ଆଉ ତ୍ରିଶା ଏଇଠି ବସିକି ୱେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଚାଲିଛି ସବୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍। ତ ଆଜି ଗୋଟେ କମ୍ପିଟିସନ୍ଟେ ହେବ ଆଉ ତ୍ରିଶା ବି କହିସାରିଲେଣି ଆଉ ଆଜି ଦାଦାଙ୍କର ଆଣ୍ଟିଙ୍କର ୟାଙ୍କର କମ୍ପିଟିସନ୍ ହେବ ବୋଲି ଆଉ। ତ ଗୁପଚୁପ୍ ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇସାରିଛି। ଆଉ ଗୁପଚୁପ୍ ପାଇଁ ପୁଦିନା ପତ୍ର ଆଣିବାକୁ ଯାଇକିରି ଛାତ ଉପରୁ ପୁରା ଓଦା ହେଇକି ପଳେଇ ଆସିଲି। ତ ଏଇଠି ଚାଲିଛି ସବୁ ଏଇଠି ଚାଲିଛି 3 ଜଣଙ୍କର ପ୍ଲେଟ୍ ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିଦେଉଛନ୍ତି। ଆଜିର ଗୁପଚୁପ୍ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ମାନେ ଗୁପଚୁପ୍ 17ଟା ଲେଖେ ଇଚ୍ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଛି। ତ୍ରିଶାର ଆଉ ତାଙ୍କର ଭଉଣୀ 17ଟା 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ଟା ଅଛି। टाइम स्टार्ट ना।
ଡନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ସେକେଣ୍ଡ କିଏ ହବ? ସେକେଣ୍ଡ କିଏ ହବ? winner. Trishala winner. Tinjanta winner. Baki first winner to mu au. ମୋ ପାଟି ପୁରା ଛିଡ଼ିଲା। ପାଣିଟା ବି ରାଗ ପ୍ରବଳ ଅଛି ଆଉ କଞ୍ଚ ମରିଚ ପ୍ରବଳ ପଡୁଛି। ଆଉ ତିନିଟା ଏ ଖାଇନାହାନ୍ତି। ତାଙ୍କ 10ଟା ତାର 15ଟା ମୋର 7ଟା ମଧ୍ୟ ଅଛି। ମୋର 7ଟା ଥିଲା ମୁଁ ଗଣିଛି। तो गुपचुप चैलेंज आपन केंद्र लाइला निश्चय जणाबे आ एमके आगो हम कोन चैलेंज करबो आपन माने निश्चित कमेंट सेक्शन रे जणातु। हेलो हेलो डिनर सारी की आसले रे बाकी हमर ब्लॉग बसिकरी देखुतलो हमर ब्लॉग फर्स्ट टाइम टीवी रे देखुतलो। फोन रे देखियारो फोन रे बाकी रिव्यू देखि दार किन हेची कोन हेची बाकी कंटिन्यू देखिया बाकी टीवी रे देखियार ता मजाडा अलग ना। समस्त ब्लॉग देखिया टीवी रे बाकी निजर ब्लॉग ता देखिया मजाडा अलग। आज गुपचुप चैलेंज हेतला भल लागला गुपचुप चैलेंज करी बाकी गुपचुप चैलेंज करी पाटी छिड़िला माने गुपचुप पाटी छिड़ार कारण हला जो माने से ठोला गुडा माने रेडीमेड घर तैयारी होता है अधिक टेस्ट लगता बाकी से पूरा जो कहना पूरा पाटे पकड़ा से ऊपर ये जाक स्किन जाक छिड़ी जाऊँ पूरा। आज डिनर रे हेतिला पोटल चना जाई आलू तरकारी कटी पोटल हां कटी पोटल आउ हेतिला फूलकोबी भजा कोबी भजा कोबी बेले कहयो ना कोबी की फूलकोबी की पत्र कोबी की पुड़ा कोबी की बंधा कोबी की हैला फूलकोबी भजा एतिकी आउ आपण माने बहुत जण बहुत सारा क्वेश्चन पचार छथि तो एमती जण जण को कमेंट रे रिप्लाई दबाडा तो संभव हे परियोनी। तो ए वीडियो रो कमेंट सेक्शन रे आपण मानकर जहा सब प्रश्न अछि सब कमेंट डाउन कर दियंतु आउ आमे सेटा गोटे सेपरेट Q&A वीडियो नै के आसीबो आपण मानन पाई। तो जल्दी जल्दी निजर सब क्वेश्चन लिखि दियंतु। आउ आज रो ब्लॉग टी एट एंड कर दोछु। होप आई ब्लॉग टी आपनको भल लागिथिबो आ हमरो गुपचुप चैलेंज टी आउरी भल लागिथिबो माने कमेंट रे जणाबे। छोटे न्यू करिया ट्राई करछु गुपचुप हेतिला तो चलो कर देबा गुपचुप चैलेंज। आ वीडियो टी केमि देती लाइक करिवे कमेंट करिवे शेयर करिवे आ हमर चैनल को निया दिबा सब्सक्राइब कर देबे। रहूछु नमस्कार जय जगन्नाथ।